यूनाइटेड एयरलाइंस का बोइंग 767 यूएस के न्यूयॉर्क इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंडिंग से जस्ट पहले एक सीरियस एक्सीडेंट का शिकार हो गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक एयरक्राफ्ट का लैंडिंग गियर और लोअर सेक्शन एक लाइट पोल और नीचे से गुजर रहे ट्रक से टकरा गया, जिसमें ट्रक की विंडोज और विंड स्क्रीन डैमेज हो गई। ये फ्लाइट वेनिस इटली से आ रही थी और न्यूयॉर्क इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंडिंग कर रही थी। हालांकि प्लेन सेफली लैंड कर गया। 221 पैसेंजर्स और 10 मेंबर्स क्रू बिल्कुल सेफ रहे। किसी को कोई इंजरी रिपोर्ट नहीं हुई, जबकि ट्रक ड्राइवर को माइनर इंजरीज आई हैं। अथॉरिटीज अब इस इंसिडेंट की इन्वेस्टिगेशन कर रही हैं।